बोला क्या मुझे बदलनी है दुनिया और तुम्हें बदलने हैं घर। करने से बातें हो जाती हैं ताजा, वो यादें कि कैसे करा मैंने शुरू था तब। कोई नहीं था मेरे साथ में रोने को, आईने में बैठा गुरु था बस। कहते थे लोग तेरे बस की नहीं था, मेरा दिल भी नादान था, मानता सच पर कुछ नहीं।